भाई इस एटीवी की रफ्तार और भौकाल देखकर ही समझ जाओगे कि सीन खतरनाक होने वाला है। और इस बार कुछ ऐसा बाहर आया जिसे देखकर मजा आ जाए। भाई बहुत ही मस्त लग रहा है यार इसमें बैठ के तो। जब सौरभ भाई की नजर इस शानदार एटीवी पर पड़ी तो भाई खुद को रोकने का सवाल ही नहीं था। करूं? करो भाई। हो गई, स्टार्ट हो गई गाइस, स्टार्ट हो चुकी है। फिर क्या था, कुणाली को पीछे बैठाकर दे दी पूरी पावर। इस एटीवी का मजा ही अलग है। वैसे कमेंट में बताओ, अगर आपके पास ये एटीवी हो तो सबसे पहले आप किसको बैठाओगे।